दुबई के शेख हमदान पूरी दुबई के सबसे अमीर आदमी हैं और शेख हमदान अपनी अमीरी के चलते दुबई में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में जाने जाते हैं। लेकिन शेख हमदान जितने अमीर हैं उससे कई ज्यादा वो दिल के बहुत अच्छे हैं। एक बार की बात है कि शेख हमदान अपने जरूरी काम के लिए कहीं जा रहे थे, तभी उन्होंने देखा कि उनके 2.5 करोड़ की मर्सिडीज पे एक चिड़िया ने घोंसला बना दिया है और उस घोंसले में अंडे भी दे दिए हैं। और यह सब देकर और शेख हमदान ने उस कार को इस्तेमाल करने के लिए साफ मना कर दिया ताकि चिड़िया अपने अंडे को सही सलामत से रख सके। और उस कार को देखभाल करने के लिए उस कार के चारों तरफ सिक्योरिटी लगवा दी ताकि वो चिड़िया को कोई दिक्कत ना हो और अपने अंडे को सही तरीके से देखभाल कर सके।